राधे राधे दोस्तों, आप सभी का हमारे आदि पूजा भक्ति चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जानेंगे कि दीप जलाते जब हैं तो दिया जो होता है वो चिट-चिट क्यों करता है या फफक के क्यों जलता है, या फिर उसकी जोत जो होती है लहराने लगती है, या फिर लाल पीली होना, या फिर आप चिट-चिट करके कभी-कभी बुझ जाती है। तो इन सब का क्या संकेत हमें प्राप्त होते हैं, तो इस बेसिक सी जानकारी हर कोई को होनी चाहिए। और बहुत लोगों को होती भी है, जो भी पूजा अर्चना करते हैं उनको अनुभव हो जाता है, क्योंकि अगर आप मन से श्रद्धा से देवी देवता की पूजा करते हैं तो उससे पहले तो सबसे पहले दीप ही हम प्रज्वलित करते हैं। तो जो भी मन से पूजा करते हैं उन्हें इन सारी चीज़ की जानकारी होती ही है। तो आइए हम जानते हैं दीप से संबंधित कुछ बेसिक सी जानकारी जिसका संकेत हमें प्राप्त होता है। भी हमारे हिंदू धर्म में ये परंपरा है कि दिया जलाना बहुत शुभ माना जाता है। अगर दिया जला के ही हम देवी देवता, कोई भी देवी देवता की पूजा हम सबसे पहले दिया जला के ही करते हैं। दीप बिना प्रज्वलित किए कोई भी देवी देवता का आह्वान नहीं हो सकता है। इसके अलावा देखिए, ज्योतिष शास्त्र में भी ये माना जाता है कि दिया जलाने के बाद उसके माध्यम से कई सारी संकेत हमें प्राप्त होते हैं, शुभ अशुभ, इस तरह की कई सारी संकेतें हमको महसूस भी होती है और प्राप्त भी होती है। इसी कड़ी से जानकारी से हम आपको कुछ बेसिक सी जानकारी देंगे कि अगर आप मान लीजिए दिया जला रहे हैं तो कभी कभी आपका दिया खदखदाने लगता है, भभक के जलेगा, या फिर आप जलाते ही लंबा जलने लगेगा, या फिर चिट-चिट की आवाज़ आती है। तो कुछ तो इसमें है कि आपके जैसे घी में कुछ मिलावट या फिर पानी के छींटे पड़ जाने से भी चिट-चिट की आवाज़ आती है। और कभी-कभी क्या है कि ये सारी चीज़ें नहीं भी होते हुए भी चिट-चिट करें या फिर लहरा रहे हैं और कभी-कभी बहुत तेज़ जलते हैं, तो देखिए इसके अलग-अलग कारण होते हैं। एक में कारण नहीं होते हैं। अगर आप मन और श्रद्धा से जोत जलाए हैं, तो अगर लहरा रहे हैं तो आपको समझ जाना चाहिए कि आपके जो इष्ट देव हैं, चाहे आप अग्नि देव, आपकी कोई भी देवी देवता जिनकी आप पूजा मन से कर रहे हैं, तो आपको वो संकेत दे रहे हैं कि आपसे वो आपकी भक्ति से पूरी तरह प्रसन्न है। इसका भी ये संकेत माना जाता है। अगर लहरा रहा है, चाहे फिर जोत बहुत ऊंची जल रही है, हाँ अगर जोत जो होती है लास्ट में जब उठने लगती है तो तेज आप देखेंगे कि तेज जलती है, लेकिन अगर आप जलाए हैं उसी समय अगर उठने लगे तो आपको समझ जाना चाहिए ये भगवान की संकेत है, वो आपकी भक्ति से प्रसन्न है। माना ये भी जाता है कि जोत अगर ऊंची उठ रही है या फिर लहरा के जल रही है, इससे आपके घर में निगेटिविटी का वास बिल्कुल भी नहीं है। और कहा जाता है कि सकारात्मक ऊर्जा जो होती है वो आपके घर में वास कर रही है। उन्हीं की जोत ऊंची उठती है या फिर लहरा के जलती है, जिससे कि आपको देवी देवता आपके साथ है और कहना यही चाहते हैं कि आपसे हम प्रसन्न हैं। आपके घर में जो भी कोई भी चीज़ की कमी हो, आप बोल सकते हैं, उनसे आराधना कर सकते हैं, क्योंकि उस टाइम आपके इष्ट देव चाहे आपके देवी देवता आपके पास ही होते हैं, तो आपकी इच्छा को पूरी करते ही हैं, क्योंकि आपका भक्ति भाव जो होता है उससे वो प्रसन्न रहते हैं। तो आपके घर में हमेशा सुख शांति रहता है। और जिनके घर में दिया मान लीजिए चट-चिट कर रहा है, चाहे फिर आप जला रहे हैं तो बहुत जो धीमी है, बुझ जा रही है, तब कहा जाता है कि आपके घर में नेगेटिविटी का वास बहुत ज़्यादा है। तो उनको थोड़ा अवेयर सावधान जो होता है वो होना ज़रूरी है कि आपको, अगर आपके घर में इस तरह की घटना हो रही है, जो दीप बिना हवा के बुझ जाए, चाहे फिर पानी कुछ भी छींटा ना पड़ा हो और चिट-चिट की आवाज़ आए, तो आपको ये एक चीज़ का ध्यान बहुत अच्छे से रखना है कि आपके घर में नेगेटिविटी बहुत है, जो चाहती नहीं है कि आप पूरे मन से भाव से पूजा करें। उस टाइम आपको यही ध्यान देना है कि आपको पूजा पाठ देवी देवता की और अच्छे मन से करने हैं। सुबह शाम दिया जलाने का नियम होता है। सुबह में अगर आप दिया जलाते हैं 5 बजे से सुबह के 8 बजे के अंदर तक अगर आप जलाते हैं, तो घी का दिया जलाएँ, जिसमें कि आप 1 लौंग प्रतिदिन डाल सकते हैं, कपूर की उसके बाद आरती करें, जिससे कि आपके घर में जो भी नेगेटिविटी है, ऑरा जो होता है, चाहे किसी के आप देखेंगे आपके घर में 4 व्यक्ति हैं, आप दिया जलाएँ तो जो रेगुलर पूजा करते हैं उनके हाथों से चिट-चिट नहीं करेगी, और जो नहीं पूजा करते तो किसी-किसी के ऊपर नेगेटिविटी ज़्यादा होती है। आप वो जलाएँगे तो बार-बार दिया बुझ जाती है। तो ये चीज़ें आप खुद आप देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। तो आप इस तरह से आप सुबह और शाम कपूर की, चाहे जब भी आप घी का दिया जलाएँ, 1 लौंग डाल दें। कुछ दिनों में आपके घर का जो भी ऊर्जा है, नेगेटिविटी जो है, वो धीरे-धीरे समाप्त होने लगेगी। तो ये आपको खुद ही अनुभव होगा और खुद आप करके देख सकते हैं, क्योंकि ये कोई बोलने की बात नहीं है। कहा जाता है कि अगर नेगेटिविटी है, कि नेगेटिविटी भी चाहती है आपके घर में जो भी नेगेटिविटी है वो बना रहे, हटे ना। इसीलिए इस तरह की बाधा आती है, जिससे डरना बिल्कुल नहीं चाहिए। आप सुबह शाम दीप प्रज्वलित करें, अपने दरवाजे पे भी घी का दिया शाम को ज़रूर जलाएँ, जिससे आपके घर में जो भी नेगेटिविटी, शाम को कहा जाता है जो बुरी शक्तियाँ होती हैं वो प्रवेश ना करे, इसलिए आप सुबह शाम दिया जलाएँ। और घर में धूनी तो आप
पर प्रतिदिन नहीं भी दे सकते ना, तो हफ्ते में 3 दिन तो धुनी आपको देनी चाहिए, जिससे कि घर का ऑरा जो होता है, नेगेटिविटी जो होती है, धीरे-धीरे समाप्त हो जाती है और घर में सभी लोग के अंदर सकारात्मक ऊर्जा जो होती है वो प्रवेश करती है। तो आपके घर में खुद देखेंगे कि जोत जो है आपकी चेंज हो जाएगी। जो चिट-चिट है, चाहे बुझ जाता था या फिर आप जला रहे बार-बार फिर भी धीमा जल रहा है, तो ये चीज़ आप खुद महसूस करेंगे। तो इसको आप प्रतिदिन करके देख सकते हैं। जोत से संबंधित ये छोटी-सी बेसिक जानकारी है, जो सभी को जलाने के बाद अनुभव हो ही जाती है। जो रेगुलर पूजा करते हैं, सिर्फ़ एक जोत जला के भी 2 मिनट भी पूजा करते हैं ना, तो उनके घर में आप खुद ही देखेंगे कि जो मन से करते हैं, अलग-सी मतलब अलग वातावरण होता है। आप उनके घर में जाएँगे तो आपको खुद अलग महसूस होगा। तो ये सब चीज़ अनुभव से होती है, जो आप पूजा अगर मन से करें, 2 मिनट भी करें पर भगवान का ध्यान रख के अच्छे से करेंगे तो आपको खुद अनुभव हो जाएगी। तो ज्योत से संबंधित ये अपना अनुभव है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि आप अगर रेगुलर जलाएँगे तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। घी जमी भी रहेगी तो आपका ज्योत अलग टाइप से जलता है। तो ये सब चीज़ आप खुद महसूस कर सकते हैं, जो मैंने अनुभव किया वो आपके साथ शेयर किया। अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो एक लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और कोई भी त्रुटि हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। एक लाइक ज़रूर करिएगा फ्रेंड। धन्यवाद। जय माता दी। आप सभी का दिन मंगलमय हो।